आप देख सकते हैं कि सवेरे ग्यारह बजे से ही जो कैंडिडेट्स हैं जिनको जॉब की रिक्वायरमेंट थी वो यहाँ पे उन्होंने वो यहाँ पहुँचे हुए हैं और उन्होंने अपनी अपनी जगह दे दी है और जो कंपनी के लोग हैं वेराक के इंटोरेंस के ए ग्रुप के ये सब यहाँ पर आ चुके हैं और इंटरव्यू शुरू भी हो गए और रिस्पॉन्स अच्छा है अभी तो सवेरे से एक घंटा हुआ है शुरू हो के आ, मुझे लगता है दोपहर तक और ज़्यादा लोग यहाँ पे पहुँचने की हमको तो संभावना है और हम उम्मीद करते हैं कि शहर में कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं हमारे जो एफर्ट्स हैं वो बेरोजगारी कम करने में काम में आएंगे ऐसा हम उम्मीद करते हैं और पे प्रेव। प्रेव। लोगों के अब देखते हैं यहाँ पे सौ डेढ़ सौ जो भी लोग आएंगे कोशिश करेंगे कंपनी की रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से ले, के उनको एडजस्ट किया जाए जैसे एटीसी ग्रुप की तरफ से रात में वो भी इसके साथ ज्वाइन होंगे उनके पास भी कुछ रिक्वायरमेंट थी जॉब्स की उनके भी जिम्मेदार इमरान भाई यहाँ पे आए हैं और और भी एक दो कंपनी के लोग अभी आने वाले हैं उनका उनसे तो भी बात हुई है तो ऐसे ऑन स्पॉट भी कुछ कंपनीज ज्वाइन हुई है देखते हैं हमारी कोशिश है कि ज्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसमें किया जाए अभी हमने रिक्वेस्ट की है कुछ लोगों से कि लेडीज के लिए भी हमको कई फ़ोन आए लेडीज की तरफ से कि उनके पास भी जो है तो ऐसे कैंप्स ऑर्गेनाइज़ किए जाए तो हमारी कोशिश रहेगी कि जो महिला जो हैं उनके लिए भी हम ऐसे कैंप्स ऑर्गेनाइज करें ताकि उनके भी जो समस्या हैं वो हल हो सकें इनिशिव लिया इन शाम साहब ने मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है जिसमें बच्चों के फायदे के हित में बच्चों के हित में आज जो मुहिम चलाई उन्होंने और इन मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ कि आगे भी ये ऑर्गेनाइज करते रहेंगे आज काफ़ी बच्चे आए यहाँ पे और हमारी दो तीन कंपनीज ने यहाँ पे अप्रोच किया है हमारे बहुत सारे रिक्वायरमेंट्स हैं और जैसा काम हिशान साहब आज कर रहे हैं वे तो मैं यही उम्मीद करता हूँ कि इन शुरू यहाँ पर इंडोरेंस सिस्टम है और दूसरी वेरॉक है और बास ट्रांसपोर्ट ए टी सी ट्रांसलाइन ये कुछ कंपनियों ने यहाँ पे आज अप्रोच किया है हमारे काफ़ी सारे रिक्वायरमेंट्स है और इन आगे भी रहेंगे तो हम इनसे उम्मीद ऐसी करते हैं कि आगे भी ऑर्गेनाइज करें और हम इनसे अप्रोच करके हमारे कैंडिडेट्स का जो रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल करें थैंक यू थैंक यू वेरी मच जयसिंगपुरा येथे मुरुज हॉटेल मोहम्मद ईशाम उस्मानी यांच्या निवासस्थानी त्यांच्या ऑफिस पशे आमचे मार्गदर्शक ईशाम उस्मानी यांच्या मार्गदर्शनाखाली एक रोजगार मेळावा भरण्यात आला आहे त्याला उत्सुक मिळत आहे त्यांचं हे विजन हे खूप चांगलं विजन आहे इशाम उस्मानी यांना मी शुभेच्छा देतो की यांनी असेच कार्य करत राहावे याच्यानंतर आम्ही एक महिलांचं ही असंच एक उपकरण घेण्यास तयार आहोत आमचं एक लोपींशी बोलणं चालू आहे

और ये जो काम करते हैं कि पहले से ही यह तो लोगों की भलाई के लिए आ, समाज की भलाई के हर समाज की ऐसा नहीं कि की ये तकलीफ नहीं है हर समाज की भलाई के लिए ये लोग काम कर रहे हैं और मैं अपने आप को खुशकिस्मत समझता हूँ कि इन्होंने मेरे, मेरे को मुझे इन्वाइट करें यहाँ पर मेरे को बुलाए मैं तहे दिन से इनके साथ हूँ इनका जो काम है जो बच्चों को जो रोजगार दिलाने का काम कर रहे हैं आज के पीरियड में ये बहुत बड़ी बात है आज के पीरियड में लोग नहीं तो मोबाइल लेते होटलों में बैठते नौजवान बच्चे है तो गार्डनों में जाके बैठते फालतू फालतू चीज़ों में नशे की आदत लग जाती है इसमें और इसमें गलत लाइन पकड़ लेते हैं अभी देखा गया है कि बालू में भी कुछ ऐसे नौजवान बच्चों से कुछ गलतियाँ हुई तो इन्होंने जो इनिशिएटिव लिया है जो रोजगार देने का इनिशिएटिव किया है ये बहुत अच्छा है और मैं तेरे दिल से श्याम उस्मानी के संजय बाल के साथ हूँ बहुत बहुत मुबारकबाद देता तो एक बैलेंस भरा हुआ आणि आमची ही विनंती तुम्हाला आहे की आम्हाला एक शंभर दीडशे लोकांची आणखी महिलांसाठी स्पेशल कारण की महिलांचा पण खूप बेरोजगार आहे महिला पण अनेक फोन आलेत मला महिलांसाठी पण आम्हाला असे एक शिबिर द्यावे ही माझी नम्र विनंती धन्यवाद जे जिम्मेदार आलेले आहे त्यांच्या मी या भागात स्वागत करतो आलेले सर्व माझे युवा भाऊ आपल्याकडे शहरामध्ये आता आम्हाला पाहण्यात आलं की रोजगारचं खूप प्रश्न आहे आणि कसा आपल्याला समाजामध्ये जास्तीत जास्त, जास्त लोकांपर्यंत समृद्धी त्यांच्याकडे आपल्याकडे घेतं जातं त्यासाठी एक प्रयत्न म्हणून आम्ही हे उप उपक्रम हाती घेतला आहे आता हे जे उपक्रम आहे त्याला जास्तीत जास्त आणखीन कसा वाढवता येते त्याचा आम्ही प्रयत्न करू मी संजय वाघमारेजीचा पण खूप खूप धन्य धन्यवाद व्यक्त करतो की त्यांनी याच्यामध्ये परिश्रम घेतले त्या कार्यक्रमात आवर्जन उपस्थित इरफान भाई ॲडव्होकेट अनिस पटेल वसीम शेख भाई शहबाज स... सर्वांचा धन्यवाद देतो आणि आमचे सईदभाई जे आमचे इकडे मजिद कमिटीचे सदर पण आहे आणि एक धाराडीचे समाजसेवक आहे ते आमच्यासाठी हे कार्यक्रमात आले त्यांचा पण मी धन्यवाद देतो त्यांना आणि आपल्याला शुभेच्छा देतो की याचे या कॅम्पच्या माध्यमातून आपल्याला जी सुरुवात आता करायची आहे आपले कॅरियरची तुम्ही सर्वजण पुढे जावा आणि जास्तीत जास्त, जास्त, जास्त कसं समाजामध्ये मा तुमच्या माध्यमातून पण समाजाला मजबूत करू शकता तुम्ही त्याच्यासाठी माझी शुभेच्छा आणि आजारी सर्व मान्यवरांचा धन्यवाद मी पूर्ण टीमला एक विनंती करतो की जसं तुम्ही आम्हाला आज पुरुषाबद्दल आम्हाला एवढे मोठे कमिटीसाठी दिले तसंच आमची एक नम्र विनंती आहे की असे एक बैलांचा मेळावा भरावे आणि आमची ही विनंती तुम्हाला आहे की आम्हाला एक शंभर दीडशे लोकांच्या आणखीन महिलांसाठी स्पेशल क्योंकि महिला खूब बेरोजगार है मैं अनेक फोन आल माला